व्यूअर्स, ग्रीटिंग्स फ्रॉम सीगल। आज हम ये वीडियो से सीगल बायोमेट्रिक टाइम अटेंडेंस एंड एक्सेस कंट्रोल टर्मिनल का आज डेमोन्स्ट्रेशन देंगे। B520N, it has a capacity of 1000 fingerprint, 1000 card and 1000 पासवर्ड। मशीन को आप यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हैं। मशीन ऑफ हो गया, मशीन यहाँ से ऑन होगा। मशीन में आपको सिंपल मेनू में जाके फिंगरप्रिंट एनरोल करना है। रजिस्टर, ओके, यूज़र, एडमिन, सुपर यूज़र, अपलोड मतलब आप कस्टम मतलब जो आपके एम्प्लॉयज़ रहेंगे उसका नाम पीसी में अपने सॉफ्टवेयर में अपलोड करके एंट्री करके मशीन में पेन ड्राइव के थ्रू अपलोड कर सकते हैं। यूज़र आपको एनरोल करना है, आप यहाँ से कर सकते हैं। न्यू रजिस्टर्ड फिंगरप्रिंट, ठीक है, जैसे ये हमारा फिंगरप्रिंट है, ओके करेंगे यहाँ। डुप्लीकेट फिंगर की मैंने ऑलरेडी ये फिंगर मैंने इसके अंदर डाली हुई है, ठीक है। तो अभी आज दूसरी फिंगर ट्राई करेंगे अपने। कंटिन्यू हो गया, मतलब ये फिंगरप्रिंट सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुकी है मेरी। अभी मेरी दूसरी फिंगरप्रिंट रखनी पड़ेगी। ओके, ऐसे ही फिंगरप्रिंट एनरोल होता है। वैसे ही आईडी कार्ड, वैसे ही पासवर्ड आप एनरोल कर सकते हैं। और एक्सेस कंट्रोल फिंगरप्रिंट कार्ड, फिंगरप्रिंट पासवर्ड एक्सेस कंट्रोल में आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। वैसे ही आपको इसमें बहुत से ऐसे और फीचर्स हैं जो हम आपको दूसरे वीडियो में बताएंगे। ये आपको हमने बेसिक फीचर्स बताए हैं, मशीन में एनरोलमेंट कैसे होता है, सक्सेसफुली एम्प्लॉय रजिस्टर कैसे होता है। थैंक्स फॉर व्यूइंग सीगल ग्रुप। और आपको इस प्रोडक्ट रिगार्डिंग कोई भी आपको क्वेरी इंक्वायरी हो तो आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं www.seagalbiz.com। और आप हमें ये नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं 7698 668866 7698 669966 7698 664466। Thanks for watching Seagal Group Products. Have a great day.